हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल सीएससी आईटी क्लास। मैं हूं आपका दोस्त सुनील कुमार और स्वागत करता हूं अपने इस चैनल पे। आज मैं बहुत ही खुश हूं क्योंकि मैं अपने ड्रीम को आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं। जी हाँ दोस्तों, मैंने एक पीसी बिल्ड किया है जो कि मेरा एक ड्रीम पीसी था। इवन हर एक यूट्यूबर का अपना एक सपना होता है कि उसके पास एक बढ़िया सा कॉन्फ़िगरेशन वाला पीसी होना चाहिए, जिसमें आप वो अपना सारा वीडियो एडिटिंग कर सके। रही बात थोड़ा बहुत गेम खेलने के एंटरटेनमेंट के लिए, तो वो भी कर सके। इवन और भी तमाम सारे काम को कर सके और बहुत ही फ्रिक्वेंटली कर सके। और उनका एक ख्वाहिश होता है कि उनके पास एक बढ़िया सा तो पीसी होना ही होना चाहिए। ओके, तो मेरा भी एक सपना था जो कि मैंने कंप्लीट किया है, और ये भी मैंने अपनी कमाई से किया हुआ है, अपने मेहनत की कमाई से। और ये मेरा सपना भी था क्योंकि जब मैं कंप्यूटर सीख रहा था तो मैं भी उस टाइम सोच रहा था कि मेरे पास भी एक बढ़िया सा पीसी होना चाहिए। लेकिन मेरी एक शर्त थी कि ये जो पीसी हो वो मेरे अपने खुद की कमाई से होनी चाहिए। ओके, तो सो गाइस, तो मैं वो सपना एक मैंने अपना लाइफ का पहला स्टेप को कंप्लीट कर लिया है, जो मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगा। और साथ के साथ मैं ये भी बताने वाला हूँ कि जो ये मेरा पीसी है, इस पीसी में मैंने कौन कौन से कंपोनेंट यूज किए हैं, और साथ के साथ उसकी प्राइस की भी मैं बात करूंगा, जो कि मार्केट रेट से बहुत ही लो कॉस्ट में पड़ गया है, जो कि मैं हर चीज आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूँ। ओके, तो चलिए बिना किसी देरी के चलिए हम एक एक कंपोनेंट को हम डिस्कस करते हुए चलेंगे। हर एक चीज को मैं दिखाऊंगा, उसकी कॉन्फ़िगरेशन, उसकी स्पेसिफिकेशन के साथ साथ मैं उसकी प्राइस को भी मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूँ। तो चलिए देखते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे इस चैनल पे पहली बार है तो प्लीज हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं स्पेशल रिव्यू।
सो गाइस, तो आपने देखा मेरा ये सारा पीसी के हर एक कंपोनेंट को मैंने आप लोग के साथ शेयर किया और साथ के साथ मैंने प्राइसिंग भी बताया, मार्केट रेट क्या है और जो मुझे कॉस्ट पड़ा है वो कैसे पड़ा है वो भी मैंने आपको दिखाया है। ठीक है, प्राइस के साथ हमने आपको डिस्कस कर दिया, सब कुछ बता दिया है। अगर आप भी पीसी बिल्ड करवाना चाहते हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको बहुत ही किफायती रेट में आपको हर टाइप के पीसी बिल्ड करने के लिए ऑफर मिल सकता है। आप हमारे यहाँ से भी पीसी बिल्ड करवा सकते हैं। ओके, और ये वीडियो आपको कैसा लगा ये हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। ये जो मैंने पीसी कॉन्फ़िगरेशन किया है ये आपको कैसा लगा ये भी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और हाँ, अगर आप कंप्यूटर सीखना चाहते हैं और अपने लाइफ करियर को बेहतर बनाना चाहते हैं तो तमाम सारे टॉपिक आपको हमारे इस प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। एक बार हमारे चैनल के प्लेलिस्ट को जरूर विजिट करें, वहां पे आपको हर टाइप के कोर्स बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट एंड हिंदी में मिल जाएगा। सो गाइस, तो एक बार हमारे प्लेलिस्ट को जरूर विजिट करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जरूर शेयर करें और जरूरतमंद लोगों के साथ तो जरूर ही शेयर करें। ओके, तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। टेक केयर एंड बाय बाय।